ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما وقال تعالى في مقام أخرى والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما وقال النبي صلى الله عليه وسلم ولا يزال الرجل في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم اسم کی تعریفات تسبیحات اللہ رب العالمین کے لیے احکم الحاکمین کے لیے درود و سلام پیارے پیغمبر ساقی کوثر شافی محشر سید الاولین والآخرین امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات قدس پر کہ جن کو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے ہادی رہبر اور رہنما بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا اور جس کسی نے کسی کلمہ پڑھنے والے مسلمان مومن بندے کو جان بوجھ کر قتل کر دیا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ تو اس کی سزا جو ہے وہ جہنم ہے خالدًا فیہا بندہ اس کے اندر ہمیشہ رہے گا وغضب اللہ علیہ اور ایسے شخص کے اوپر اللہ رب العالمین کا غضب بھی ہوگا ولعنہ اور اللہ تعالیٰ کی لعنت بھی ہوگی وأعد له عذابا عظیما اور ایسے انسان کے لیے اللہ رب العالمین نے بہت ہی بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ میرے محترم بھائیو رمضان المبارک کا مہینہ جو ہے اس کی آمد آمد ہے۔ ایک مسلمان کو کلمہ پڑھنے والے کو ہر حال کے اندر ہر وقت کے اندر اپنی اصلاح کے درپیش رہنا چاہیے اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔ میرے عزیز بھائیو کتنے ایسے گناہ ہیں معاشرے کے اندر کہ جن سے انسان بچنے کی کوشش کرتا ہے، انسان کوشش کرتا ہے میں ایسے گناہوں کو اختیار نہ کروں مگر بگڑتے ہوئے حالات کو دیکھ کر اور آج کل کے نوجوان جو بری مجلسوں کے اندر بیٹھتے ہیں ان پر ان کا اثر یہ ہوتا ہے اور پھر کچھ اس طرح کی گانوں کی یلغار نوجوانوں کے اوپر ایسی پڑی ہے کہ ان کو اس نے مشتعل کر دیا ہے۔ آپ دیکھیں کتنے نوجوان ایسے ہیں جو اسلحے کا شوق رکھتے ہیں، اسلحہ در حقیقت مومن کا زیور ہے، اس کو رکھنا چاہیے مگر ہم کس چیز کے استعمال کے لیے رکھتے ہیں؟ جیسے ہم نے غیروں کو دیکھا ویسے ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس طرح کی چیزیں سنتے ہیں اسی طرح کا بننے کی کوشش کرتے ہیں مگر ہمیں اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ جو قتل ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت کی جو بڑی نشانیاں ہیں ان میں سے ایک یہ ہے وَيُكْسَرُ الْحَرْجُ، حرج جو ہے یہ کثرت کے ساتھ ہوگا۔ صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ یہ حرج کیا ہے؟ کہا لوگ ایک دوسرے کو قتل کریں گے اور قتل بھی کوئی بڑی بڑی بات کے اوپر نہیں کریں گے، چھوٹی سی بات ہوئی ہے ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا۔ ہمارے اخبارات اس چیز سے بھرے پڑے ہوتے ہیں، چھوٹی سی بات ہوئی ہے اور حتیٰ کہ اتنی اتنی بات کے اوپر، میچ لگا ہوا ہے کوئی کہے گا فلاں ٹیم نے جیتنا ہے، کوئی کہے گا فلاں نے جیتنا ہے، کوئی اس کا حامی ہے کوئی دوسری کا حامی ہے، ایک دوسرے کو نوجوان گولی مارتے ہیں۔ بھائی اکثر الحرج
इनको तो चाहिए था कि अल्लाह के दीन के लिए अपनी जवानी को लुटा देते, मगर ये आपस के अंदर लड़ रहे हैं। इस जमीन के ऊपर बहुत बड़ा फसाद तब बर्पा होता है जब किसी का नाहक खून बहाया जाता है। अल्लाह ताला ने सूरह बनी इसराइल का आगाज करते ही आगे वाली आयात में फरमाया, वकज़ैना इला बनी इसराइल फिल किताब लतुफ्सिदुन्ना फिल अर्ज़ मरतैन वलतअलुन्ना लुवन कबीरा। ये जो बनी इसराइल की कौम थी, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की सबसे ज्यादा पसंदीदा कौम थी। अल्लाह ताला ने ये एजाज उनसे खींच कर उम्मत मोहम्मदिया को दिया है। उसके पीछे दो बड़ी वजह थी कि इन्होंने अंबिया का नाहक कत्ल किया था। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत यहया अलैहिस्सलाम का इन्होंने कत्ल किया था। हजरत यहया अलैहिस्सलाम का एक रक्सा के कहने के ऊपर इन्होंने कत्ल किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनके ऊपर रोम के बादशाह को मुसल्लत कर दिया। दुनिया के अंदर दो बादशाहों ने हुकूमत की है जो काफिर है, दो मुसलमानों ने हुकूमत की है। इनके ऊपर एक बादशाह मुसल्लत किया बुग़्ते नसब, जिसने हैकले सुलेमानी को यरूशलम पर ऐसी जो है यलगार की कि यरूशलम को उसने तहे तह कर दिया। 1,23,000 यहूदियों का कत्ल किया, 70,000 को कैद करके अपने साथ ले गया था, अपना गुलाम बना लिया था। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये उनका पेशा था लोगों को कत्ल करना, ईमान वालों को कत्ल करना, मुसलमानों को कत्ल करना। ये इतना बड़ा जुर्म है, अब जो भी कत्ल करेगा जमीन के अंदर फसाद होगा। अल्लाह ताला ने एक और मुकाम पे फरमाया, मिन अजलि ذَلِكَ كَتَبْنَا عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنَّهُ مَنْ قَتَلَ نَفْسًا بِغَيْرِ نَفْسٍ أَوْ فَسَادٍ فِي الْأَرْضِ فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا। फरमाया ये जो बनी इसराइल की कौम थी, ये नहाक कत्ल किया करती थी। मिन अजलि ذَلِكَ كَتَبْنَا عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ, हमने उन पर इस बात को लागू कर दिया था, लाजिम कर दिया था कि जो किसी को कत्ल करेगा बगैर फसाद के, बगैर उसके कत्ल करने के, मिसाल के तौर पर एक इंसान ने किसी इंसान का कत्ल नहीं किया, उसको कत्ल क्यों किया जाएगा? एक इंसान जमीन पर फसाद नहीं फैला रहा, उसको कत्ल क्यों किया जाएगा? कहा जिसने ऐसे इंसान को कत्ल किया, ना जिसने फसाद फैलाया है, ना जिसने किसी का खून बहाया है। कहा फकअन्नमा कत्ल नास जमीया, इसका जुर्म ऐसे है जैसे इसने सारी की सारी इंसानियत को कत्ल कर दिया। एक का कातिल जो है सारी इंसानियत का कातिल। आप हदीस सुनकर हैरान हो जाएंगे, नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, सबसे पहले जब से ये कायनात बनी थी किसने किसको कत्ल किया था? हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हबील और कबील, एक ने दूसरे को कत्ल कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ला तुक्तल नफ्सुन जुल्मन इल्ला काना अला इब्नि आदम हक्कहु इल्ला काना अला इब्नि आदम अल अव्वल किफ्ल मिन दमिहा लिअन्नहु अव्वल मन सन्नल कत्ल। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इस दुनिया के अंदर जिस किसी इंसान का भी, यहां पे मुसलमान इस्लाम का तज़किरा नहीं किया, क्या इस दुनिया के अंदर जिस किसी इंसान का भी नहक कत्ल किया जाएगा, उसके कत्ल का एक हिस्सा इब्ने आदम की गर्दन के ऊपर गिरेगा जिसने सबसे पहले इस दुनिया के अंदर कत्ल किया था। यह इतना बड़ा जुर्म है, किसी एक गुनाह के बारे में कहा हो, जिसने भी किसी इंसान का नहक कत्ल किया है उसका एक हिस्सा जो है वो इब्ने आदम की गर्दन के ऊपर जाकर गिरेगा। नबी अलैहिस्सलाम का तरीका मुबारक था, हम इस्लाम को समझते नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत कबूल करने के लिए, कि बंदे के मुसलमान होने के लिए जो शरायत रखी थी, उनमें से एक ये शर्त थी, फरमाया तबा याउनी अला अल्ला तुशरिकू बिल्लाहि शैया, आओ इधर मेरे हाथ के ऊपर बैत करो, मगर इस बैत की शरायत है कि तुम अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करोगे। जहां पे अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करोगे, वला तक्तुल नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक्की, वहां पर तुम किसी और जान का नहक खून नहीं बहाओ। अगर ये चीज मंजूर है तो आओ इस्लाम को कबूल करो, अगर ये चीज मंजूर नहीं है, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक को आगे नहीं किया कि तुम बैत कर सको। अगर इस्लाम को कबूल करना है तो दुनिया के अंदर किसी का नहक खून तुम्हें बहाना ही नहीं पड़ेगा। मेरे मोहतरम भाइयों, देखें अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ इस दुनिया की कोई कदर व कीमत नहीं है। अल्लाह ताला ने सूरह फुरकान के अंदर फरमाया, वल्लज़ीन ला यद्रूना मा अल्लाह इलाहा नाखरा वला यक्तुलून नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक वला यज़नून वमन यफअल ज़ालिका यल्का अज़ाब। अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो लोग जो अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारते नहीं है, और वो लोग जो जिना नहीं करते, और वो लोग जो किसी जान का नहक कत्ल नहीं करते, इस तरह तीन अंदाज से ये तीनों बातें करके आगे क्या फरमाया, वो मैं यफल दालिक यलका सामा, जो जिना करेगा या किसी जान का नहक कत्ल करेगा या अल्लाह के साथ शिरक करेगा, वो मैं यफल दालिक, जो भी ये काम करेगा यलका सामा, बहुत बड़े गुनाह के अंदर गिर पड़ेगा, बहुत बड़े गुनाह के अंदर गिर पड़ेगा।
इतने बड़े गुनाह के अंदर गिर पड़ेगा। नबी अलैहिस्सलाम ने उसकी मिसाल दी है, कितने बड़े गुनाह में गिरेगा, किस तरह के गुनाह में गिरेगा। फरमाया इन्न मिन वर्तातिल लदी इन्न मिन वर्तातिल लती ला मखरजा इन्न मिन वर्तातिल लती ला मखरजा। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वो रास्ते जिनसे निकलने का कोई रास्ता ही नहीं है, वो रास्ते कि जिनसे निकलने का कोई रास्ता नहीं है, उनमें से क्या है कि कोई इंसान किसी का नाहक खून बहा दे, नाहक खून बहा दे, अब इसकी आने वाली नस्लें उसको भुगतती रहेंगी। ये एक ऐसा अमल है कि इंसान ये ऐसे बनावर के अंदर इंसान फंस जाएगा कि उससे निकलने का छुटकारा नहीं है। कत्ल एक कत्ल सारे के सारे खानदान को मुसीबत पड़ी हुई होती है, कहीं इतना बड़ा अजाब है, कत्ल एक करेगा भुगतना सबको पड़ेगा। वो इंसान जो एक मरतबा कत्ल का रास्ता जो है वो अपना लेता है, किसी को कत्ल कर लेता है, कहा अपनी सारी जिंदगी के अंदर जो कत्ल करने वाला है, आज तो होते ना छोटी छोटी बात के ऊपर बर्दाश्त ही नहीं है, पिस्तौल रखे हुए अपनों को मारने के लिए, छोटी छोटी बात के ऊपर मैं ऐसे कर दूंगा, मैं कई ऐसे नौजवान है वो कहते हैं सबको कत्ल कर दिए तो मेरा खून ही नहीं ठंडा होगा। आपके खून में है क्या जो ठंडा नहीं होगा? इन नबदशा रबी का लशदीद, इतनी अकड़ दिखा रहे हो अगर तुम्हें तुम्हारे रब ने पकड़ लिया छोटी छोटी बात के ऊपर। यहां पर हमारे भाई थे वकार भाई, आलम दीन है, उनके गांव के अंदर छोटी सी बात हुई है, तू तकरार हो रही है, दूसरा बंदा आया है 13 साल का बच्चा आया है, एक अपने से बड़े नौजवान को उसने पिस्तौल निकालकर सामने गोलियां मार दी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि क्यामत की निशानियों में से एक ये है। और मेरे मोहतरम भाइयों यहां पर एक और चीज याद रखिएगा, क्या फरमाया अल-कातिलु वल-मक्तूल किलाहुमा फिन्नार, एक है कत्ल करने वाला एक है कत्ल होने वाला, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया दोनों जहन्नम की आग में जाएंगे, एक कत्ल करने वाला है एक कत्ल होने वाला है, दोनों जहन्नम की आग में जाएंगे। सहाबा किराम ने सवाल किया या रसूलल्लाह कत्ल करने वाले की तो वजह समझ में आ रही है, उसने तो कत्ल कर लिया, उसने तो गलबा पाकर मार दिया अगले को, और जो कत्ल हुआ इसका क्या होना है? कहा कत्ल होने वाले की नीयत भी कत्ल ही करना थी, उसकी नीयत कत्ल करना थी, इसने पहल कर दिया, दोनों की नीयत कत्ल करने की है। फरमाया दोनों जहन्नम की आग के अंदर जाएंगे, ये अल्लाह का फैसला है। जिस बंदे ने किसी ईमान वाले को कत्ल कर दिया, मेरे मोहतरम भाइयों यहां पर एक बात समझिएगा, इंसान का और जानवर का कोई आपस में एक कंपैरिजन बनता है, एक तरफ इंसान है, बल्कि आप यूं समझे एक तरफ एक मुसलमान है और दूसरी तरफ एक काफिर है। ये किसी को नाहक कत्ल करना इतना बड़ा जुर्म है, इतना बड़ा जुर्म है, ये हमारी नमाजें ये हमारे रोजे किस काम के हैं अगर हमारे जहनों के अंदर अभी भी ये बात बैठी हुई है कि मुझे मौका मिला तो फलां को नहीं छोड़ूंगा, अगर मेरे दिल के अंदर अभी भी यही कोड मौजूद है कि मैंने फलां को छोड़ना नहीं है, मेरे इस्लाम ने मुझे क्या दरस दी है, मैंने इस्लाम से सीखा क्या है? नबी अलैहिस्सलाम ने तो बैत ली तब है कि तूने किसी को कत्ल नहीं करना है, एक तो मुसलमान है एक तो कलमा पढ़ने वाला है, एक तरफ एक काफिर है, अल्लाह को मानता ही नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, जिसने किसी जिम्मी को कत्ल किया, जिम्मी कौन है? वो काफिर है जो आपके मुल्क के अंदर आया हुआ है, आपके मुल्क का वीजा लेकर आया हुआ है। कहा जिसने किसी जिम्मी को कत्ल कर दिया, लम यजिद राहियतल जन्ना, ये बंदा मरने के बाद सारी जिंदगी जो है जन्नत की खुशबू नहीं पा सकेगा। ये सही मुस्लिम की रिवायत है। जिसने किसी जिम्मी को कत्ल किया है, बताएं जरा मुसलमान का और काफिर का मुआयना हो सकता है? ये मुवाजना हो सकता है? इनको एक पलड़े में खड़ा किया जा सकता है? एक तरफ एक मुसलमान को रख दो जो अल्लाह और उसके रसूल को उसकी किताब को मानने वाला उसके मलाइका पर ईमान रखने वाला, और एक तरफ अल्लाह को अल्लाह का इनकारी है अल्लाह को ना मानने वाला, अब इन दोनों का मुवाजना हो सकता है? नबी अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं कि जिसने किसी जिम्मी को कत्ल कर दिया है, लम यजिद राइहतल जन्ना, वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगा। एक और मिसाल को समझिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देकर बयान फरमाया, समझा दिया कि वो औरत, अभी इंसान का और जानवर का मुवाजना कैसे हो सकता है? कहा वो औरत जिसने बिल्ली को पाल रखा था, ना उसको, जिसने बिल्ली को बांध रखा था, ना उसको कुछ खाने को दिया ना उसको कुछ पीने को दिया, हत्ता कि वो बिल्ली मर गई, उसको छोड़ दी कि वो हशरात अलर्जी खा लेती, बिल्ली को घर में बांधा हुआ है, ना कुछ खाने को दिया ना कुछ पीने को दिया, और वो बिल्ली जो है वो भूख की वजह से मर गई है। नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, ये औरत जहन्नमी है, ये औरत जहन्नमी है। एक समझे इस बात को, अल्लाह ताला फरमाते हैं वलकद करमना बनी आदम, अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया जानवरों को इज्जत बख्शी है, कहा बनी आदम को मैंने इज्जत बख्शी है, ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह ने इज्जत क्या बख्शी है कि अल्लाह ताला ने इसको अपने हाथ के साथ पैदा किया है, अल्लाह ताला ने इब्ने आदम को अपने हाथ के साथ पैदा किया है। और एक मिसाल देकर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम देखते नहीं हो लोगों के रंग मुख्तलिफ हैं,
लोगों के रंग मुख्तलिफ है। फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस जमीन से तरह तरह की मिट्टी को पकड़ा और उसके बाद हजरत आदम ने इस्लाम को पैदा किया। और फिर क्या फरमाया, जो बंदा जिधर जाकर फौत होता है उसी जगह की मिट्टी से उसको पैदा किया गया होता है। जो बंदा जिधर जाकर फौत होता है उसी जगह की मिट्टी से उस बंदे को पैदा किया गया होता है। अल्लाह ताला ने तरह तरह की मिट्टी को अपने हाथ में लेकर पकड़कर अपने हाथ मुबारक से इस इंसान को बनाया। वलकद करमना बनी आदमा, और बनाने के बाद फरिश्तों को क्या कहा कि आओ आदम को सजदा करो। इतनी तकरीम बख्शी है, वलकद करमना बनी आदमा। मेरे मोहतरम भाइयों, इंसानियत की तो इतनी इज्जत है, एक तरफ जानवर है, इंसान और जानवर का मुआवजा ही नहीं हो सकता। जानवर को कत्ल कर दिया है, जानवर को मार दिया है, भूखा मार दिया, प्यासा मार दिया है। नबी इस्लाम फरमाते हैं ये औरत जहन्नमी है, ये औरत जन्नत के अंदर नहीं जाएगी, ये औरत जहन्नम के अंदर जाएगी। क्योंकि इसने काम क्या किया है, जो अल्लाह ताला ने वसीयत की हुई है, इस अल्लाह की वसीयत को बमाल किया हुआ है। अल्लाह ताला ने सूरह अल अनाम के अंदर फरमाया वला तक्तुलुन नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक, किसी जान को नहक कत्ल ना किया करो, किसी भी जान को नहक कत्ल नहीं करना। और आगे क्या फरमाया, ज़ालिकुम वसाकुम बिही लअल्लकुम ताकिलून, अगर तुम्हारे अंदर शऊर है, अगर तुम्हारे अंदर अकल है, अगर तुम्हारे अंदर समझ है, तो इस बात को समझ जाना ये तुम्हारे रब की वसीयत है। ज़ालिकुम वसाकुम बिही, ये अल्लाह की वसीयत है, लअल्लकुम ताकिलून, अगर समझदार बनना चाहते हो, किसी इंसान का नहक कत्ल नहीं करना, आपने खून नहीं बहाना किसी इंसान का दुनिया के अंदर जिंदगी बसर करते हुए। नबी अलैहिस्सलाम ने एक और मिसाल देकर फरमाया, फरमाया ला यज़ालु रजुलु फी फुसहतिन मिन दीनी, इंसान है कहा ये अपने ईमान की चार दीवारी के अंदर रहता है। इंसान मुसलमान कलमा पढ़ने वाला अपने ईमान की चार दीवारी के अंदर रहता है। कहा ला यज़ालु रजुलु फी फुसहतिन मिन दीनी मा लम युसिब दमन हरामा, जब इंसान किसी का नहक कत्ल करता है अल्लाह ताला इसको ईमान की चार दीवारी से खारिज कर देते हैं। जो और ये बात भी हकीकत है, जो बंदा एक मरतबा ये कदम उठा लेता है फिर अमन के रास्ते तो खत्म हो जाते हैं। थोड़ा सा गुस्सा है अगले को मार दिया, फिर अमन के रास्ते खत्म है। छोटी छोटी बात के ऊपर ये नहीं देखा कि कलमा पढ़ने वाला मेरे सामने, मुसलमान मेरे सामने है। और वल्ला ये जो वाकया है, इंसान अगर गौर के साथ इस वाक्य को समझे वरता हैरत में चला जाता है। एक तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम है, एक तरफ मुशरिकीन का लश्कर है, कुफार का लश्कर है, दोनों का आमना सामना हुआ है। सहाबा किराम उनको मार रहे हैं, वो सहाबा किराम को मार रहे हैं, इधर शहादतें हो रही हैं, उधर मस्जिदें गिर रही हैं। एक सहाबी है हजरत उसामा रजी अल्लाह तआला अन्हु, मुकाबले के अंदर एक काफिर उसके पीछे लगे हुए हैं, उसके पीछे लगे हुए हैं एक दरख्त की आड़ में। वो आड़ में होकर कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, एक दरख्त की आड़ में होकर वो शख्स, वो काफिर क्या कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह। हजरत उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसको फिर भी कत्ल कर दिया, उसने ला इलाहा इल्लल्लाह। अब ये मैदाने जाएंगे, मैदाने जाएंगे, वो आपको कत्ल करने के लिए आया, उसका मकसद ही और कोई नहीं है, आपका उसका मुकाबला है और ये मारका हको बातिल है। हजरत उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसके पीछे भाग रहे हैं, वो एक दरख्त की आड़ में आया है, साथ ही उसने कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह। हजरत उसामा आगे बढ़े, उस बंदे को कत्ल कर दिया। मामला नबी अलैहिस्सलाम तक आए। यहां पर एक बात को समझिएगा, हम जिनको कत्ल करते हैं ना, या जिनके कत्ल के प्रोग्राम बनाते हैं, जिन मुसलमानों के, उन्होंने सिर्फ कलमा नहीं पढ़ा होता, उन्होंने नमाजें और ज़कात और हज और उमरा और पता नहीं क्या क्या कुछ किया होता है। उनका इतना कुछ करने के बावजूद हम क्या कहते हैं, ये बंदा कत्ल होने के लायक था। क्यों भाई, वो कत्ल होने के लायक क्यों था? उसके एक आधे गुनाह को देखकर हम कहते हैं ये बंदा कत्ल के लायक था, और यहां पर उसने सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है, कोई नमाजें नहीं है, अभी मैदान जंग के अंदर खड़ा है, सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है। सहाबी ने आगे होकर कत्ल कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, फरमाया उसामा उसे तूने क्यों कत्ल किया, उसामा तूने उसे क्यों कत्ल किया है, जबकि वो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा है। उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु कहने लगे अल्लाह के नबी, वो तो मौत के डर से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा है, मैं उसको छोड़ता वो मुझ पर वार करता, मेरी गर्दन काट देता, मुझे शहीद कर देता, मैंने तो उसको इसलिए मारा है, इसलिए कत्ल किया है, वो तो मौत के डर से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा था। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अशक्कत कल्बहु, उसामा उसका दिल चीर के देखा था कि मौत के डर से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहे, उसका दिल चीर के देखा था। और आगे क्या फरमाया, उसामा है तू मेरा सहाबी है, मेरा प्यारा है, मगर तेरे इस अमल से मैं भरी हूं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐ उसामा तेरे इस अमल से मैं भरी हूं। मेरे मोहतरम भाइयों, अपनी इस्लाह करें, अपनी इस्लाह करें, अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, अल्लाह से दुआ किया करें।
हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब शहादत की खबर दी गई, हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु को जब अबू लोलो मजूसी ने खंजर मारा था, थोड़ी सी होश आई थी तो क्या पूछा था, एक सवाल किया था, कहा कि मुझे कत्ल करने वाला कौन है? कहा ये मजूसी है, अबू लोलो मजूसी है। कहा या अल्लाह तेरा शुक्र है मुझे कत्ल करने वाला, मुझे खंजर मारने वाला कोई मुसलमान नहीं है, या अल्लाह तेरा शुक्र है। देखे खंजर लगा हुआ है, दूध पी रहे हैं, सीने से बाहर निकल रहे हैं और सवाल पर क्या कह रहे हैं, सवाल किया कि बताओ मुझे खंजर किसने मारा है, कोई मुसलमान तो नहीं है, कलमा पढ़ने वाला तो नहीं है। ये जिनको लगा हुआ है वो कह रहे हैं कि या अल्लाह कोई मुसलमान, किसी मुसलमान के हाथों हमें नुकसान ना पहुंचे, कोई मुसलमान ना हो जो हमें कत्ल करने वाला हो, कोई मुसलमान ना हो जो हमें जख्म पहुंचाने वाला हो, कोई मुसलमान ना हो जो हमें तकलीफ पहुंचाने वाला हो, हमारे जिस्म के ऊपर वार करने वाला हो, वो कोई मुसलमान ना हो। और मेरे मोहतरम भाइयों, अपनी इस्लाह करनी चाहिए। कितने ऐसे नौजवान हैं जो मरने मारने के प्रोग्राम लिए फिरते हैं, किसी को नहीं छोड़ूंगा, उसको भी मार दूंगा, उसको भी मार दूंगा। भाई ये तो अल्लाह ताला ने फरमाया, अन्नहु मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सन व फसाद फिल अर्द फकअन्नमा कतल नास जमीअ, तुम किसी एक को मार दोगे सारी इंसानियत का कतल हो जाएगा, इतना बड़ा जुर्म तुम्हारे ऊपर आएगा। नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, फरमाया इन हादल इंसान बुनियानुल्ला। नबी अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ मिसालें दी हैं, यहां पर फरमाया कि ये जो इंसान है ये अल्लाह की बुनियान है। ये अरबी का लफ्ज है बुनियानुल्ला, मतलब अल्लाह की इमारत है। ये जो इंसान है ये अल्लाह की इमारत है, अल्लाह का घर है, इसको रब ताला ने अपने हाथ से बनाया। फरमाया इन हादल इंसान बुनियानुल्ला मलऊन मन हादम बुनियानुल्ला, वो बंदा मलऊन है जो अल्लाह की बुनियान को, जो अल्लाह की बनाई हुई चीज को कत्ल करता है, वो बंदा मलऊन है। वो उस बंदे पे लानत, उस पे उसके पास अल्लाह की रहमत आ ही नहीं सकती है जो इंसान को कत्ल करता है। बाज़ अहादीस को गौर से समझेंगे तो इंसान का तज़किरा आता है, काफिर और कुफर इस्लाम का तज़किरा बाद में आता है। कहा इन हादल इंसान बुनियानुल्ला मलऊन मन हदम बुनियानुल्ला, वो बंदा मलऊन है जिसने अल्लाह की इमारत को गिरा दी है, जिसने अल्लाह की इमारत को खत्म कर दी है, कत्ल कर दी है। और एक और मुकाम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया लज़वानुद्दुनिया अहवन लज़वानुद्दुनिया अहवनु इंदल्लाहि मिन क़त्लिल मुमिनीन। इतनी बड़ी मिसाल दी है नबी इस्लाम ने, फरमाया लज़वानुद्दुनिया, सारी की सारी दुनिया ज़ायल हो जाए, तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए, उधर एक कलमा पढ़ने वाले का कत्ल हो जाए, सारी की सारी दुनिया कमतर दर्जा रखती है। अहवनु अलल्लाहि मिन क़त्लिल मुमिनीन, सारी की सारी दुनिया जो है एक मोमिन के मुकाबले के अंदर कमतर दर्जा रखती है। सारी की सारी दुनिया जवाल हो जाए, खत्म हो जाए, अल्लाह को कोई परवाह नहीं है, मगर एक मोमिन को अगर कत्ल कर दिया गया तो अल्लाह का अरश हिल जाएगा, अल्लाह का अरश काम उठेगा। नबी इस्लाम ने हजरत साद बिन मुआज रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत के ऊपर क्या कहा था, कल जवाल दुनिया अहवनु इंदल्लाहि मिन क़त्लि मोमिनीन, एक मोमिन बंदे को कत्ल करना ये सारी की सारी दुनिया तबाह हो जाए, फना हो जाए, बर्बाद हो जाए, कमतर दर्जा रखती है एक मोमिन बंदे के कत्ल के मुकाबले के अंदर। और फिर नबी इस्लाम इन अव्वलु मा युक्ज़ा बिही यौमल क़ियामा फिद्दम, क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला जो मुकदमात सुनेंगे, जिस मुकदमे के बारे में सबसे पहले फैसला किया जाएगा वो कत्ल का मुकदमा है। लाओ आओ भाई, किसने किसी जान का कत्ल किया तो सबसे पहले उसको बदला दिलवाया जाएगा, किसने किसको कत्ल किया, किसने किसको कत्ल किया, इस बारे में फैसला किया जाएगा। इन अव्वल मा युक्ज़ा बिही बैन नास यौमल क़ियामा, सबसे पहले फैसले ही अल्लाह ताला इस बारे में करेंगे, किसी ने किसी को मारा है तो आओ उसका बदला दिलवाया जाएगा, आओ आज उसका बदला। और फिर नबी अलैहिस्सलाम ने मिसाल देकर फरमाया फरमाया मन लकी अल्लाह ला युशरिकु बिही शैया, जो बंदा दुनिया से इस हालत के अंदर गया अल्लाह के पास कि उसने अल्लाह के साथ किसी को उसका शरीक नहीं ठहराया और उसने किसी जान का न हक खून नहीं बहाया है, का दाखल जन्नत, बड़ी बड़ी जगहों के ऊपर जन्नत की बशारत दी है, यहाँ पे क्या फरमाया कि किसी जान का न हक खून नहीं बहाया और अल्लाह के साथ शिरक नहीं किया, ये बंदा जन्नती है, ये बंदा जन्नती है। तो मालूम होता है कि किसी इंसान का न हक कत्ल करना बहुत बड़ा जुर्म है, और इसी तरह अगर किसी मोमिन को नहक कत्ल कर दिया जाए तो अल्लाह ताला का फैसला है वमन यक्तुल मुमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फीहा, जिसने किसी ईमान वाले बंदे को कत्ल कर दिया उसकी सजा ही जहन्नम है, खालिदन फीहा, अल्लाह का कुरान कहता है वो उसके अंदर हमेशा हमेशा रहेगा, वग़ज़िब अलैहि, अल्लाह का गज़ब उस पर बरसेगा, वलअनहु, अल्लाह की लानत होगी उसके ऊपर, वअअद्दलहु अज़ाबन अज़ीमा, बहुत बड़ा अजाब है उसके लिए। मेरे मोहतरम भाइयों, ये मेरे जैसे मुझे नसीहत है, मेरे जैसे नौजवान भाई
जो बैठे हुए हैं तशरीफ फरमाए, ये उनके लिए नसीहत है। कितने ऐसे नौजवान हैं वल्ला छोटी सी बात होती है अब भाइयों के मुकाबले में असला लेकर आ जाते हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, अगर एक इस तरह की गलती हो गई, अल्लाह की कसम सर रहती दुनिया तक आपकी जितनी देर जिंदगी है ना, जिससे इस तरह की गलती होगी इल्ला मर रहीम रब्बी, वो बंदा दुनिया के अंदर सुकून नहीं पा सकेगा, उसका रूहानी सुकून अल्लाह छीन लेंगे, उसका अमन जाहरी अमन जो है वो तो वैसे ही छीना हुआ है। अब उस इंसान को खतरा ही रहेगा, सारी जिंदगी खतरा रहेगा मुझे कोई मार ना दे, और जो दिल का सुकून है अल्लाह ताला वो भी छीन लेंगे। अगर किसी का नहक कत्ल किया, अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला अपनी इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दुआ यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।